विश्वकर्मा इंजीनियरिंग ड्राइंग क्लासेस भिलाई नगर दुर्ग में आप सभी का स्वागत है। इंजीनियरिंग ग्राफिक्स क्लास 12 बेस्ड ऑन सीबीएसई सिलेबस से स्लीव एंड क्वार्टर ज्वाइंट का वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है। रॉड ज्वाइंट, ऑल ऑफ यू हैव सीन ए ट्रैक्टर एंड ट्रॉली अ टेलर। द ट्रॉली कैन बी इजी ज्वाइंट आर रिमूव फ्रॉम द ट्रैक्टर एज पर द नीड। हैव यू एवर नोटिस दैट हाउ दिस ट्रॉली इज ज्वाइंट आर डिटैच फ्रॉम द ट्रैक्टर। दिस वर्क इज मेड सो सिंपल बाई ए ज्वाइंट बिटवीन द ट्रैक्टर एंड द ट्रॉली यूजिंग ए पिन आर ए क्वार्टर। ए फॉर्क एंड इज देयर एट द बैक ऑफ द ट्रैक्टर एंड ए आई एंड इज देयर इन फ्रंट ऑफ द ट्रॉली एंड ए राउंड रॉड इज इंसर्टेड इन बिटवीन these two to make the joint. Quarter. A quarter is a flat rectangular cross section well shaped piece or bar of mild steel block which is uniform in thickness but taper in width on one side. In general it is used to connect the rigidly two rods whose axes are collinear and which transmit motion in the axial direction without the rotation. The quarter is inserted perpendicular to the axis of the shaft which are subjected to tensile force. Quarter provide rigid joint support. Use of quarter joint. The joint is useful in the following condition. First, to connect the rod directly with a machine so as to transmit a force to the machine through the rod or vice versa when it is the desired to increase the length of the rod. Third, to connect two rods rigidly in the direction of their length. Use of taper in quarter joint. The taper in the quarter is provided to take the advantage of the wedging action, friction locking. The taper also keep the joint alive ever after some wear in the joint has taken place as the gap generated due to the wear automatically filled up by the self travel of the quarter. This travel is assisted due to the taper given in the quarter. Sleeve and quarter joints. Sleeve and quarter joint is used to connect a two round rod or sometimes to connect two pipes or tube. The rod are forged and increased in the diameter to some length just to compensate for the loss of the material for making the rectangular hole accommodate the rectangular taper quarter in each rod. The rod are chamfered to a wide bearing and easy section in the hollow steel sleeve. Both of the rod are of the same dimension. A hollow sleeve is passed over both the rod and has two rectangular holes for the inserts of the quarter at right angle to the axis of the rods. The quarter are automatically adjusted due to the extra margin given for the clearance in the rod and the sleeve. The relative position of the slot is such that the driving in of the quarter tends to force the rod toward each other in socket and hollow sleeve. When sleeve and rod are subjected to axial tensile force, then the quarter is subjected to shearing force. These joints are useful for light transmission of axial load. Question 1. Figure given below shows that part of the sleeve and quarter joint assembly. The part correctly and then draw the following view to scale 1:1. First, front view, upper half in section. Second, side view, viewing from the left. Print title and scale used. Draw the projection symbol. Give 8 important dimensions.
इस क्वेश्चन के बारे में मैं आपको कुछ बता दूं कि यह एक शाफ्ट ए है, यह शाफ्ट बी है, यह स्लीव है। इस स्लीव में यह रॉड ए इधर से आएगा, ए रॉड इधर से आएगा, और इसका इस स्लीव का साइड व्यू है, इस रॉड का साइड व्यू है, और यह टेपर क्वार्टर है। इस क्वार्टर में टू ऑफ लिखा है, यानी नंबर ऑफ क्वार्टर टू यूज होंगे, एक इस होल के लिए और एक इस होल के लिए। सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन, फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्वेश्चन का कॉपी यहां इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे को समझाने के लिए कुछ नहीं है, बट आपको अपने आंसर शीट में यह ड्राइंग ड्रॉ नहीं करना है क्योंकि आपके पास क्वेश्चन पेपर दिया रहता है और उसमें यह ड्राइंग ड्रॉ रहती है और इसको देखकर ही आंसर आपको ड्रॉ करना रहता है। असेंबली ड्राइंग में फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये करते हैं कि यह स्लीव जो है एज इट इज ड्रॉ करते हैं, इसमें इस तरफ से ये रॉड इंसर्ट करते हैं, इस तरफ से ये रॉड इंसर्ट करते हैं, और यह क्वार्टर इधर से इंसर्ट करते हैं, इस क्वार्टर को इधर से इंसर्ट करते हैं, इसका यह टेपर पार्ट इस तरफ रहेगा और इस तरफ वाले के लिए टेपर पार्ट इसमें रहेगा। अपर हाफ सेक्शनिंग क्वेश्चन में बोला है, यानी अपर हाफ यानी यह पार्ट आपका सेक्शनिंग होगा, इसमें जो रॉड इंसर्ट करेगा उसके बाद। सेक्शनिंग का मतलब यह होता है कि यह एक इमेजिनरी व्यू है, मतलब अज्यूम करिए कि यहां से यहां तक का पार्ट यानी ये 1/4 हम काट के रिमूव कर देंगे यानी थ्रू आउट, यानी अगर हम देखें तो यह पार्ट काट के 1/4 इसका रिमूव हो जाएगा, उसके बाद यह रॉड भी इंसर्ट जो हुआ वो भी आधा दिखेगा यहां से ऊपर, यह रॉड भी यहां से ऊपर दिखेगा, और यह क्वार्टर भी जो ऊपर से यहां से इंसर्ट रहेगा वह भी दिखेगा। यानी हमको असेंबली ड्राइंग बनाते वक्त हमें ध्यान रखना है कि इस रॉड के नीचे का हिस्सा इंसर्ट जो है अंदर साइड में है, जो हमें इजी नहीं नहीं दिख रहा, वह नहीं दिखेगा क्योंकि यह पार्ट हमने रिमूव नहीं किया है, और यह 1/4 पार्ट हम रिमूव कर देते हैं, इसलिए इस अपर सेक्शन में इस एक्सिस के ऊपर के जो भी ड्राइंग है वो हमें इनसाइड दिखेगी। आइए हम इस ड्राइंग बनाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने यह हॉरिजॉन्टल एक्सिस लाइन ड्रॉ करेंगे, इस पर यह स्लीव का बनाने का शुरुआत करेंगे, इसके बाद अपर पार्ट यह एज्यूम करके बनाएंगे कि वन अपर पार्ट सेक्शनिंग है, बनाने के बाद रॉड ए ड्रॉ किए, फिर रॉड बी ड्रॉ किए, यह ध्यान देना है कि जहां पर कर्व है यहां पर कर्व कर्व बराबर होना चाहिए, और यह जो सिंबल है यह शाफ्ट का ब्रेकिंग शो करता है, यानी यह शाफ्ट की लेंथ और आगे तक हो सकती है। अब हम इस क्वार्टर को इंसर्ट कर रहे हैं, इसमें यह पार्ट हम इसलिए नहीं ड्रॉ कर रहे हैं क्योंकि यह अपर हाफ सेक्शन है, यानी यहां का पीस दिखेगा और इसके नीचे का हमें नहीं दिखेगा। और साथ में ही यह बता देना योग्य बात है कि इस दोनों रॉड का एक्सियल लोड होने की वजह से, एक्सियल लोड जब होगा तो इसमें शेयरिंग फोर्स लगेगा इस क्वार्टर पर, यही यहां पर सो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि यह वाला पार्ट हमारा स्ट्रेट रहता है, यह वाला पार्ट स्ट्रेट रहता है, और यह साइड जो हमेशा रहता है टेपर रहता है क्योंकि लोड इस डायरेक्शन में लग रहा है। सो एडजस्टिंग के लिए जैसे बियर होगा तो एडजस्ट क्वार्टर कर लेता, हमने आपको बताया था, उस कंडीशन में यह टेपर वाला साइड हमेशा इन साइड दोनों रहता है। और अपर हाफ सेक्शनिंग है, इस तरह से हमने अपर हाफ सेक्शन किया, इसके डायमेंशन शो किए, हमने बताया कि यह साइड टेपर है, 1:30 क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब इसके साइड व्यू, व्यूइंग फ्रॉम लेफ्ट, हमको यह बड़ा सर्कल दिखेगा उसको ड्रा किया, फिर हमको यह सर्कल दिखेगा हमने उसको ड्रा किया, फिर ये वाला सर्कल दिखेगा, और यह ब्रेकिंग है, ब्रेकिंग होने की वजह से हमको इसका सेक्शन करना पड़ेगा। अगर यह स्ट्रेट रहता, स्ट्रेट कटिंग रहती, ब्रेकिंग नहीं रहता या यहाँ फिनिश्ड रहता तो हमको सेक्शनिंग नहीं करना पड़ता।
इसमें क्वार्टर को हमने ड्रॉ किया। क्वार्टर इस तरह से साइड से इसकी थिकनेस 8 एमएम है, दी हुई है, उसको हमने ड्रॉ किया। और यहाँ बता देने योग्य बात है क्योंकि यह से हम कर रहे हैं सेक्शनिंग, हमको फ्रंट व्यू में दिखाना है ना कि साइड व्यू में, इसीलिए यह क्वार्टर जो इधर से देखने के बाद हमें नहीं दिखेगा, तो इसलिए हम इसको यहाँ से यहाँ डैश डैश ड्रॉ किया है। और यहाँ पर यह जो आप कटिंग या मार्किंग देख रहे हैं इसको हम लोग सेक्शनिंग कटिंग प्लेन कहते हैं, यानी यह जो अपर हाफ सेक्शनिंग फ्रंट व्यू में हो रहा है वास्तव में कहाँ से किस तरह की कटिंग हुई है, तो यह हम इसको साइड व्यू से ड्रॉ करते हैं कि ये यहाँ से यहाँ तक का पार्ट कटिंग हो करके रिमूव कर दिए हैं, और उसके बाद हमें देखने का डायरेक्शन क्या है, यह है, इसके वजह से हमें ऐसा दिखेगा। इनके डायमेंशंस हैं और क्वेश्चन में लिखा हुआ कि टाइटल्स, ये हमने टाइटल लिखा है, हमने नोट्स दिया कि अगर ये इस तरह के जो फिलेट्स हैं, ये जो फिलेट्स हैं अगर इसके डायमेंशन, ये फिलेट्स हैं इसके डायमेंशंस नहीं दिया, राउंड्स हैं, अगर इसके डायमेंशन नहीं दिया है तो आर फोर आप एज्यूम करके ले सकते हैं। यह फ्रंट व्यू अपर हाफ एंड सेक्शन है, सेक्शन हमने जो कटिंग हमने जो दिखाया है ई ई उसका ही ये अपर हाफ सेक्शनिंग है, और यह स्केल वन स्टो जो क्वेश्चन बोला है आया फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का सिंबल है। इस तरह से इस क्वेश्चन का असेंबली ड्राइंग फिनिश हुआ। क्वेश्चन नंबर टू, द फिगर गिवन बिलो शो द असेंबली ऑफ ए स्लीव एंड क्वार्टर जॉइंट, डिसअसेंबल द फॉलोइंग पार्ट एंड ड्रॉ द फॉलोइंग व्यू टू ए फुल साइज स्केल फ्रंट व्यू ऑफ द स्लीव एंड साइड व्यू फ्रॉम लेफ्ट, फ्रंट व्यू ऑफ रॉड ए एंड रॉड बी एंड साइड व्यू फ्रॉम लेफ्ट, फ्रंट व्यू ऑफ क्वार्टर इन वर्टिकल पोजिशन एंड द प्लान, प्रिंट टाइटल एंड स्केल यूज, ड्रॉ द प्रोजेक्शन ऑफ सिंबल, गिव इट इंपॉर्टेंट डायमेंशन। यहाँ पर आपको स्लीव एंड क्वार्टर जॉइंट की असेंबली ड्राइंग दी हुई है, इसमें रॉड ए ए है, ए रॉड बी है, या क्वार्टर ए के है, ए क्वार्टर ए के है, इनमें इस साइड टेपर दिया हुआ है, इसका ये साइड व्यू दिया हुआ है, इसका अब डिसअसेंबल करेंगे, मतलब यह रॉड अलग कर देंगे, यह रॉड अलग कर देंगे, और ये क्वार्टर अलग कर देंगे, स्लीव अलग कर देंगे। देखिए सोल्यूशन टू, यहाँ फिर बता दें कि यह जो प्रॉब्लम का कॉपी हम इसलिए करते हैं कि हम यहाँ से आपको समझा सकें, परंतु आपको अपने आंसर शीट में इसको ड्रॉ नहीं करना है, क्योंकि आपके पास यह क्वेश्चन का शीट आपके पास उपलब्ध है। फ्रंट व्यू रॉड ए, जो रॉड ए है इसको हम ड्रॉ करते हैं, रॉड बी हम इसको ड्रॉ करते हैं, इनके डायमेंशंस हैं, इसको हम पार्ट ए क्वेश्चन में बोला है, क्वेश्चन पार्ट वन, हम पार्ट वन या फिनिश कर दिए। अब हम इसका साइड व्यू हमने ड्रॉ किया, यह हैचिंग इसलिए करते हैं क्योंकि यह ब्रेकिंग है, ब्रेकिंग होने की वजह से इसे हमें सेक्शन कर, इतने पार्ट का सेक्शनिंग करेंगे, क्योंकि साफ का लेंथ कितना है क्या है पता नहीं, और ये ब्रेकिंग का सिंबल दिया हुआ है, अगर यह फिनिश का सिंबल या यहाँ से स्ट्रेट कटिंग रहता और या फिनिश राउट रहता, इसकी लेंथ और आगे एक्सटेंड नहीं होती, तो यह पार्ट सेक्शनिंग नहीं होता। अब हम स्लीव का ड्राइंग ड्रा करते हैं, या जो स्लीव है उसको बनाया, उसमें क्वार्टर के लिए जो स्लॉट बने हुए उसको हमने दिखाया, इसके डायमेंशनिंग किया, इसका अब हम साइड व्यू हम ड्रा कर देते हैं। यह क्वेश्चन के हिसाब से पार्ट टू है, स्लीव एंड क्वार्टर होल्स, यह क्वार्टर बना, इसका यह साइड टेपर 1:30 है, और ये टॉप व्यू, इसमें यह पार्ट में ये इस तरह से ऊपर से दिखता है, और टू ऑफ लिखा हुआ है, मतलब नंबर ऑफ टू क्वार्टर्स यहाँ पर
यूज होंगे। पार्ट सी क्वेश्चन में हम लोग स्लीव एंड क्वार्टर ज्वाइंट असेंबली का या डिसअसेंबली है।